हेलो फ्रेंड्स, नमस्ते। मोर नाम है के माइकल। अब मैं पहली बार लेके आओ नागपुरी टेक चैनल, NTK चैनल, जेकर नाम है के नागपुरी टेक चैनल। तो ई चैनल में अच्छा से अच्छा देखा बुझा समझा अपन नागपुरी भाषा में। तो जल्दी से जल्दी सब्सक्राइब करा NTK चैनल। तो शुरू करेल हमारी वीडियो। तो आज की वीडियो में मैं आप सबके बताए चाहता हूँ कि अपन एंड्रॉयड मोबाइल में कैसन हमें अपन भाषा अपन लैंग्वेज कीबोर्ड सेटिंग करे पारो। अगर आप तोहर पास से अपन मोबाइल में इंडिक लैंग्वेज कीबोर्ड ऐप आहे तो ठीक है, निहल प्ले स्टोर में गूगल इंडिक कीबोर्ड सर्च मार के ई ऐप के इंस्टॉल कर लेवा। तो देखे पारो था मैं इके पहले से इंस्टॉल कर लिया हो। तो मोर यहाँ ओपन कर ऑप्शन आते तो मैं के ओपन कर देता हूँ। ओपन करल कर बाद अब एक सेटिंग में जाती तो पहले है इनपुट सेटिंग मेथड। तो इके क्लिक कर लो। क्लिक करल कर बाद तीन ठो ऑप्शन अभी इंग्लिश एंड इंडिया, इंग्लिश एंड इंडिक लैंग्वेज, स्विफ्ट कीबोर्ड। तो सेकेंड ऑप्शन इंडिक लैंग्वेज, इंग्लिश एंड इंडिक लैंग्वेज की क्लिक कर लो। क्लिक करो कर बाद सेलेक्ट इनपुट लैंग्वेज की फिर से क्लिक करा। क्लिक करते ही हमारे कुछ ऐसा इंटरफेस आई जहाँ यूज सिस्टम लैंग्वेज है। देखो था वहाँ एनेबल कर ऑप्शन है, एक लेफ्ट साइड क्लिक करके ऑफ कर दो। ऑफ करते ही नीचे जितना इंडिक लैंग्वेज है सब एनेबल कर ऑप्शन आ जाए। तो फर्स्ट है इंग्लिश एंड इंडिक लैंग्वेज, आसाम एंड इंग्लिश, बंगाली एंड इंग्लिश, गुजरात एंड इंग्लिश, हिंदी एंड इंग्लिश। यह सब भाषा को इंग्लिश इंडिक लैंग्वेज है जो कि अपन भाषा में सिलेक्ट करे पर मैं पसंद तो नागपुरी भाषा में कोई लेटर नहीं तो मैं यहाँ कोई भी भाषा ले लूँ। तो मैं ओडिया इंग्लिश के लेगा तो मैं ओडिया इंग्लिश के एनेबल कर दिलो। अब मोर कीबोर्ड में मैं लैंग्वेज चेंज करे पार लो कि नहीं के देखो। तो चला फिर देखिल कि मोर कीबोर्ड में ओडिया भाषा है कि नहीं। तो मैं मैसेज में आ हो तो मैं यहाँ कुछ टाइपिंग करके दिखा दो। तो यहाँ देखे पारो था मोर कीबोर्ड में ABC और ओडिया भाषा ओ कर ऑप्शन आते। तो मोर कीबोर्ड में जरूर लैंग्वेज चेंजेस हुई है तो मैं ओडिया में भी टाइप करे पारूँ। तो फर्स्ट ऑप्शन में देखे पारो था यहाँ लिखन तो लिखल है जो कि इंग्लिश और ओडिया में भी आया है, और सेकंड में खाली ओडिया लैंग्वेज मैंने ओडिया लेटर में आया है। तो फर्स्ट ऑप्शन में का यू कि मैं दिखाता हूँ। तो फर्स्ट ऑप्शन में मैं क्लिक करते ही यहाँ देखे पारो था इंग्लिश लेटर में कीबोर्ड शो होते। तो अगर मैं यहाँ कुछ भी इंग्लिश लेटर जो है उके टाइप करूँ तो वो ओडिया स्पेलिंग शो हो जाए। तो कैसे नहीं चला टाइप करके देखिए। तो सबसे पहले मैं यहाँ कुछ टाइप करता हूँ ODIA माने ओडिया। ओडिया टाइप करते ही ऊपर देखे पा रहा था ओडिया कीबोर्ड में ओडिया लेटर में ओडिया शो होते। तो मैं यहाँ कुछ भी अगर इंग्लिश में लिखूँ तो वहाँ ओडिया लैंग्वेज में शो हुई। तो सेकंड ऑप्शंस में भी चली। तो सेकंड ऑप्शंस में क्लिक करते ही यहाँ ओपर ऑप्शंस में मैं जब आ लो तब यहाँ खाली ओडिया लेटर है। तो यहाँ से कोई भी सिंगल लेटर ले लेके मैं कुछ भी टाइपिंग करे पारूँ। तो करके देखिए। तो मैं फिर से कुछ टाइप करो तो OD तो देखिए कर ला यहाँ जो कीबोर्ड है वही शो कर लो। तो जेकर राइटिंग स्पीड है तो एक एक लेटर लेके भी टाइपिंग करे पारी। तो असन तो मैं सब कर नहीं रहे। तो सबसे अच्छा ही इंडिक कीबोर्ड में पहला ऑप्शन जो कि इंग्लिश में टाइपिंग कर ले ओडिया में शो है। तो फिर से करके देखिए। तो मैं इंग्लिश ऑप्शंस में आ लो तो ओके क्लिक करल कर बाद अब मोर जो भी टाइप करूँ तो ओडिया में शो हो जाए। तो मैं फिर से ओडिया टाइप कर लो। मोर
यहाँ इंग्लिश में टाइप कर लो, ओडिया में शो, ओडिया लेटर में शो हो रहे। तो गूगल इंडिक लैंग्वेज से हमें जाने कर ली कि कैसे हमें अपन कीबोर्ड को लैंग्वेज चेंज करे पार। तो जल्दी से जल्दी डाउनलोड कर लो गूगल इंडिक कीबोर्ड। तो और एक चीज़, गूगल इंडिक लैंग्वेज में जाके और का सेटिंग चेंजेस करे पारवा ओकर बारे में भी मैं बताता हूँ। ओकर तो हमें वही सेटिंग में फिर से जब सेलेक्ट इंडिक इनपुट लैंग्वेज में, तो नीचे देखे एक बार होता है इनपुट कीबोर्ड, हैंडराइटिंग, डिक्शनरी, अदर सेटिंग दे। तो इनपुट पे क्लिक करते ही यहाँ हमके कीबोर्ड को सेटिंग सब मिल जाए, जहाँ डबल स्पेस, तो फिर से दिखाता हूँ। हाँ, डबल स्पेस, पीरियोडिक, नेक्स्ट वर्ड सुगेशन, ऑटो कैपिटलाइजेशन, ऑटो स्पेलिंग करेक्शन, एनेबल इंग्लिश, सो सुगेशन, ऑटो स्पेल करेक्शन, ऑटो स्पेस इंस्पिरेशन। तो ये सब चेंजेस सब करे पारबा। असन तो मुझे कोनो दरकार नहीं, तो मैं मोर मोबाइल में चेंजेस कुछ नहीं करा, मैं कि ऐसे नहीं रहा एकदम। तो दूसरा ऑप्शंस में जाइए। तो सेकंड ऑप्शंस में है कीबोर्ड, थेम, साउंड, कीज, प्रेस, वाइब्रेशन, पॉप ऑन की, सो वॉइस इनपुट बटन। तो यहाँ जो भी सेटिंग है अपन थेम्स, वाइब्रेशन, मोबाइल कर साउंड, कीबोर्ड वॉल्यूम कम बेसी करे पारबा, थेम्स में कुछ भी चेंज करे पारबा। तो मुझे कोनो दरकार नहीं। हैंडराइटिंग में आए के हैंडराइटिंग स्पीड करे पारल, टाइपिंग स्पीड करे पारबा। तो मैं कि नॉर्मल ही रखन, तो मैं नॉर्मल रख दो। डिक्शनरी मिली, अदर मिली, यहाँ जाए ई सेटिंग में जाके अपन वर्ड कर मीनिंग खोजे पारबा, अपन भाषा कर मीनिंग खोजे पारबा। अदर में जाके अपन कीबोर्ड को आइकन चेंज करे पारबा, माने कोई भी रेड कलर, वाइट, ग्रीन, कोई भी अपन फोटो भी लगा पारबा। तो फ्रेंड, गूगल इंडिक कीबोर्ड से अपन भाषा कैसे चेंज होल, कैसे सेटिंग करे पड़ल, तो मैं बता लो। अब रहल और एक तो बात कि हमें अपन ये कीबोर्ड सेटिंग करल कर बाद अपन कोनो फोटो में भी ओहे भाषा में एडिट करे पारब, माने कि ओहे कीबोर्ड, ओहे लैंग्वेज, ओहे लेटर में फोटो भी एडिट करे पारब। तो मैं पिक्सआर्ट यूज करके देखा था। तो मैं पिक्सआर्ट में गया, यहाँ मैं गोटे फोटो सिलेक्ट कर लो, फोटो सिलेक्ट कर लो। फोटो सिलेक्ट कर बाद मैं यहाँ टेक्स्ट ऑप्शंस में जाता हूँ। टेक्स्ट ऑप्शन में जाकर कर बाद यहाँ मैं टाइप करता हूँ ODISH, मैंने ओडिशा टाइप करते ही यहाँ ऊपर देखा था। तो ओडिया भाषा, ओडिया लैंग्वेज, ओडिया लेटर डालो। अब तनिक के साइज कर देता हूँ। साइज करल कर बाद अच्छा यहाँ मैं कलर एडजस्ट कर दो। यहाँ मैं कोई भी एक कलर चूज कर लेता हूँ। तो देखे पारला कि मैं कैसे अपन टेक्स्ट भी एडिट करे पार, कोई भी फोटो एडिटिंग या कोई भी एडिटर में। तो अब रहल वीडियो एडिटिंग ऐप में। वीडियो एडिटिंग में कीबोर्ड काम दिल कि नहीं, तो ओकर ले मैं अपन वीडियो एडिटर काइन मास्टर जो मैं यूज़ करन ओके ओपन कर लेता हूँ। तो मैं देखा चाहता हूँ कि काइन मास्टर वीडियो एडिटर में भी कीबोर्ड काम दिल कि नहीं। तो मैं एक वीडियो सिलेक्ट कर लेता हूँ, काइन मास्टर, मैं यहाँ एक वीडियो सिलेक्ट कर ले। अब लेयर ऑप्शंस में जाके टेक्स्ट में क्लिक कर लो। तो यहाँ हमारे कीबोर्ड में इंग्लिश कीबोर्ड है, जो भी मैं टाइप करूँ वो ओडिया में आई। तो मैं यहाँ टाइप कर लो ODISHA। तो यहाँ देखे पा रहा था, सॉरी ओकर ऑप्शंस ODISHA। तो मैं यहाँ टाइप कर लो ओडिशा, तो ओडिया लेटर आलो।
तो मतलब हमें वीडियो एडिटर में भी यूज करे करो। यहाँ भी मैं कलर दिलो। तो अपन फोटो वीडियो कोई समय भी अपन लैंग्वेज, अपन भाषा, अपन लेटर डाले करवा। तो आशा करता हूँ कि मोर ये वीडियो अच्छा लगलो, तो प्लीज़ सब्सक्राइब करा NTK नागपुरी टेक्नोलॉजी। धन्यवाद।